we were primarily describing the anatomy of our respiratory system, right? We discussed all the structures that are present in our respiratory system, right from external layers up to the lungs and its internal structure. Particularly in last class, we described the whole structure of lungs. Like if you can recall, we described that there are two protective membranes that cover the lungs, collectively called pleura, that is parietal pleura and visceral pleura, and it is in between there is a extracellular fluid called pleural fluid in order to provide lubrication to pleura and also to provide protection against mechanical injury or mechanical shocks. Then we described certain other things about lung, that inside the lungs there is a branching of primary bronchi into secondary and tertiary and latter into bronchioles and finally into alveoli, right? And we also described the alveoli as a single structure, that each alveoli is supplied with large number of blood capillaries that are arising from pulmonary arteriole and it unite to form pulmonary venule, which latter becomes pulmonary vein. Is it okay? Now, after describing all the structural details of human respiratory system, we need to describe how we exactly there is a breathing, or you can say mechanism of breathing. The next topic that we are going to discuss is mechanism of breathing. Okay, now हमें एक बात फिर से एक बार हम रिकॉल करें कि ब्रीदिंग और रेस्पिरेशन ये दो अलग चीजें हैं, राइट? ब्रीदिंग इज अ कंप्लीटली फिजिकल प्रोसेस, जबकि रेस्पिरेशन एक केमिकल प्रोसेस है. ब्रीदिंग में अगर हम देखें तो ब्रीदिंग की होल एक्टिविटी में दो प्रोमिनेंट चीजें होती है, एक टेकिंग द एटमोस्फेरिक एयर इन एंड दूसरी गिविंग आउट फाउल एयर फ्रॉम बॉडी. तो टेक्निकल टर्मिनोलॉजी जो हम इस पर्टिकुलर एक्शन के लिए यूज करते हैं वो है इंस्पायरेशन, और इसके लिए एक्सपायरेशन, राइट? सो वन कंप्लीट ब्रीदिंग, एक कंप्लीट ब्रीदिंग में क्या क्या होगा? वन इंस्पायरेशन प्लस वन एक्सपायरेशन. इज इट ओके? और इस इंस्पायरेशन मतलब सांस अंदर लेने के लिए क्या जरूरी है? लंग्स का स्वेल होना, लंग्स का स्वेल होना, ताकि लंग्स बाहर की एयर अंदर ले सके. और एक्सपायरेशन के लिए क्या जरूरी है? लंग्स का फिर से अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे जाना, या हम कहें कॉम्प्रेस होना, ताकि अंदर की एयर बाहर निकल सके. तो फिर हम पढ़ चुके हैं कि लंग्स कहाँ प्रेजेंट है? थोरैसिक कैविटी में. तो जाहिर सी बात है कि लंग्स की स्वेलिंग डिपेंड करती है थोरैसिक कैविटी के वॉल्यूम के बढ़ने पे, और लंग्स का इन्फ्लेशन या लंग्स का अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे वापस आना डिपेंड करता है थोरैसिक कैविटी के वॉल्यूम के कम होने पे. तो फिर यही एग्जैक्टली हमको पढ़ना है कि विच पर्टिकुलर स्ट्रक्चर्स आर रेस्पॉन्सिबल फॉर इंक्रीज इन द वॉल्यूम ऑफ थोरैसिक कैविटी सो दैट लंग्स कैन स्वेल एंड इंस्पायरेशन कैन ऑकर, एंड सिमिलरली विच पर्टिकुलर स्ट्रक्चर्स आर रेस्पॉन्सिबल फॉर ब्रिंगिंग बैक द थोरैसिक कैविटी टू इट्स ओरिजिनल वॉल्यूम सो दैट लंग्स कैन कॉम्प्रेस एंड एक्सपायरेशन कैन ऑकर. इज इट ओके? सो वी नीड टू अंडरस्टैंड अ बेसिक थिंग कि वन इंस्पायरेशन प्लस वन एक्सपायरेशन इज अ वन कंप्लीट ब्रीदिंग. इज इट ओके?
Now, just have a look at the thing that is on the board. Here you can see ki breathing is a process that is affected by expansion and contraction of lungs, and there are mainly two processes by which lungs can be expanded or contracted. क्या लिखा है first point and second point पे थोड़ा ठीक से गौर कीजिए कि downward and upward movement of diaphragm which increases and decreases the diameter of thoracic cavity respectively. Again read the thing कि यहाँ ऊपर क्या लिखा है कि दो ऐसी चीजें हैं जिनकी मदद से thoracic cavity expand या फिर contract होती है. कौन सी? एक downward and upward movement of diaphragm. Diaphragm हम कल mention कर चुके हैं. Which increases and decreases the diameter of thoracic cavity respectively. मतलब diaphragm अगर downward movement show करेगा तो thoracic cavity का volume बढ़ेगा, और diaphragm अगर upward movement show करेगा तो thoracic cavity का volume घटेगा, decrease होगा. Downward increases, upward decreases. Remember this. Is it okay? Now thoracic cavity का volume बढ़ा तो inspiration होगा, थोरैसिक कैविटी का वॉल्यूम घटा तो एक्सपायरेशन होगा. यहां पे क्या दिखती है दूसरी चीज, एक तो डायफ्राम हुआ, दूसरा एलिवेशन ऑफ एंड डिप्रेशन ऑफ द रिब्स. मतलब रिब्स अगर ऊपर उठते हैं तो थोरैसिक कैविटी का वॉल्यूम बढ़ेगा, और रिब्स अगर नीचे जाते हैं तो थोरैसिक कैविटी का वॉल्यूम कम होगा. तो एलिवेशन अगर हुआ तो क्या होगा, इंक्रीज. Elevation of the ribs causes increase in the thoracic cavity, while depression of the ribs causes decrease in the volume of thoracic cavity. फिर से वही बात कि जो चीज thoracic cavity के volume को बढ़ाएगी वो inspiration के लिए responsible होगी, और जो चीज thoracic cavity के volume को कम करेगी वो एक्सपायरेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल होगी. राइट, जस्ट हैव अ लुक एट दीज टू पॉइंट्स प्रॉपरली. नाउ वी आर गोइंग टू फोकस, एज वी ऑलरेडी नो दैट वन ब्रीदिंग कंस्टिट्यूट्स वन इंस्पायरेशन एंड वन एक्सपायरेशन, एंड वी आर फोकसिंग ऑन the process of breathing as a whole. So we need to describe one by one, that is first inspiration and then expiration. Is it okay? So as far as inspiration is concerned, what is the exact mechanism that leads to inspiration? Okay, now just recall the two things that we discussed in previous slide. First was downward movement of the diaphragm increases thoracic cavity, right? Or volume of thoracic cavity, downward movement, and upward movement or elevation of ribs causes increase in thoracic cavity. And inspiration as a process occurs when thoracic cavity increases in volume. तो हमारा logic क्या लगना चाहिए कि inspiration कब होगा? When will inspiration occur? Inspiration occurs when diaphragm move downwards and ribs move upwards, that is elevate. Is it okay? Now, हम थोड़ी सी पोजिशनिंग क्लियर करते हैं फिर से एक बार. इज इट ओके? हमने कल पढ़ा था कि ये डायफ्राम जो है ये किसके बीच प्रेजेंट है, एब्डोमेन और थोरैसिक कैविटी के बीच. ठीक है,
है ना। अब ये एब्डोमेन अगर हम इंस्पायरेशन या ब्रीदिंग नहीं कर रहे तो ये एब्डोमेन और थोरैसिक कैविटी के बीच का जो डायफ्राम है वो कर्व होता है, कर्व्ड। ओके ठीक। अब जब हम इंस्पायरेशन करते हैं या इंस्पायरेशन होने के लिए ये कर्व्ड डायफ्राम कैसा हो जाता है, फ्लैट। तो ये कर्व्ड डायफ्राम जो है वो लेस कर्व या फ्लैट होने की वजह से कौन सी चीज अचीव हुई, वॉल्यूम ऑफ थोरैसिक कैविटी इंक्रीजेस। समझ में आ रहा है ना। जब ये हम इंस्पायरेशन नहीं कर रहे थे तो ये कर्व था, राइट। जब इंस्पायरेशन का समय आया तो ये डायफ्राम की जो मसल्स है, दिस इज व्हाट डायफ्राम, तो इसकी जो मसल्स है वो कॉन्ट्रैक्ट होती है और डायफ्राम की मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन उसे कर्व्ड से फ्लैट बनाता है और फ्लैट होने की वजह से ओवरऑल फर्क किसमें पड़ता है, थोरैसिक कैविटी के वॉल्यूम में, कि वो बढ़ती है। तो फिर डायफ्राम की मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन से कर्व्ड डायफ्राम फ्लैट हुआ जिसका रिजल्टेंट इफेक्ट हुआ वॉल्यूम ऑफ थोरैसिक कैविटी इंक्रीज। इज इट ओके। और थोरैसिक कैविटी का बढ़ना कौन सी प्रोसेस के लिए जरूरी है, इंस्पायरेशन। एट द सेम टाइम पैरेलली जब ये हो रहा है तो दूसरी तरफ क्या होता है, हमने कल पढ़ा था कि लंग्स के सरफेस पे जो मसल्स है उन्हें इंटरकोस्टल मसल्स कहते हैं और जो लंग्स का सरफेस है उसके ऊपर कुछ है तो वो है रिब्स। इज इट ओके। अब लंग्स के ऊपरी सरफेस पे जो इंटरकोस्टल मसल्स है उन्हें कहते हैं एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स। फिर से एक बार बोल रहा हूं, लंग्स के सरफेस पे या ऊपरी सरफेस पे जो मसल्स है उन्हें कहते हैं एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स और अंदर के सरफेस पे या अंदरूनी जगह पे जो मसल्स है उन्हें भी इंटरकोस्टल ही कहते हैं लेकिन इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स। अभी डायफ्राम का थोड़ा सा यहां पे कंसीडर मत करो लेकिन एक बात समझो कि दो चीजें एक साथ हो रही है, दो चीजें पैरेलली हो रही है। एक डायफ्राम का नीचे मूव होना मतलब कर्व से फ्लैट बनना और दूसरी रिब्स का ऊपर मूव होना या एलिवेट होना और दोनों एक साथ होंगी तो रिजल्टेंट इफेक्ट क्या होगा, थोरैसिक कैविटी का वॉल्यूम ओवरऑल बढ़ेगा और ये बढ़ने की वजह से कौन सी प्रोसेस हो सकती है, इंस्पायरेशन। ठीक है ना। तो हमने पहली चीज पढ़ी कि डायफ्राम नीचे मूव कैसे होता है, तो डायफ्राम मूव्स डाउनवर्ड बिकॉज इट बिकम्स फ्लैट फ्रॉम कर्व ड्यू टू कॉन्ट्रैक्शन ऑफ मसल्स प्रेजेंट इन डायफ्राम। एट द सेम टाइम पैरेलली दूसरी तरफ क्या होता है कि लंग्स के सरफेस पे जो इंटरकोस्टल मसल्स है मतलब एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स उनके कॉन्ट्रैक्शन की वजह से, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से रिब्स ऊपर उठते हैं या रिब्स एलिवेट होते हैं। तो रिब्स के एलिवेशन की वजह से ओवरऑल फिर से इफेक्ट क्या होगा, वॉल्यूम ऑफ थोरैसिक कैविटी बढ़ेगी। तो आप इस बात को ठीक से समझो कि एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन रिब्स को एलिवेट कर रहा है और डायफ्राम की मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन डायफ्राम को कर्व से फ्लैट बना रहा है और ये दो चीजें कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स एंड कॉन्ट्रैक्शन ऑफ मसल्स ऑफ डायफ्राम 1 और 2 ये दो चीजें एक साथ होती है, पैरेलली होती है, जिस वजह से ओवरऑल इफेक्ट ये दिखता है, दैट इज वॉल्यूम ऑफ थोरैसिक कैविटी बढ़ती है और हमको
उसका रिजल्टेंट इफेक्ट देखने को मिलता है इन द फॉर्म ऑफ इंस्पायरेशन. इज इट ओके? अब एक सिंपल सा लॉजिक लगाओ कि थोरेसिक कैविट, अब एक फॉर्मूला हम पहले से जानते हैं कि प्रेशर और वॉल्यूम कैसे है, इनवर्सली रिलेटेड. मतलब अगर किसी जगह का प्रेशर बढ़ता है तो वॉल्यूम कम होता है एंड वाइस वर्सा. हमने यहाँ क्या किया, डायफ्राम की मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से डायफ्राम नीचे गया और एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से रिब्स ऊपर आए. थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम बढ़ा, मतलब थोरेसिक कैविटी का अंदर का, मतलब लंग्स के अंदर का प्रेशर कम हुआ. लंग्स के अंदर का प्रेशर कम होने की वजह से, क्योंकि वॉल्यूम बढ़ा, एटमॉस्फेरिक एयर का प्रेशर ज्यादा हो जाता है एज कंपेयर टू द प्रेशर विद इन लंग्स, और वो रिजल्टेंट इफेक्ट हमको दिखता है इंस्पायरेशन के फॉर्म में. मतलब एटमॉस्फेरिक एयर प्रेशर डिफरेंस की वजह से लंग्स के अंदर आती है. इसीलिए हम कह रहे थे कि ब्रीदिंग एक फिजिकल प्रोसेस है, ना कि केमिकल प्रोसेस. इंस्पायरेशन में आपको कहीं पे भी कोई केमिकल रिएक्शन नहीं दिखती, इट्स अ प्योर फिजिकल प्रोसेस वेयर प्रेशर डिफरेंस कॉज्ड ड्यू टू चेंज इन वॉल्यूम लीड्स टू इंस्पायरेशन. हमको याद क्या रखना है कि कौन से वो दो स्ट्रक्चर्स हैं, कौन सी वो दो चीजें हैं जिनके कॉन्ट्रैक्शन की वजह से वॉल्यूम ऑफ थोरेसिक कैविटी बढ़ा. पहली, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन जिसने रिब्स को ऊपर उठाया, और दूसरी, डायफ्राम की मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन जिसने डायफ्राम को कर्व से फ्लैट बनाया. इज इट ओके? डायफ्राम के नीचे कौन है, एब्डोमेन. इज इट ओके? अब ये जो एब्डोमेन है इसका रोल एक्सपायरेशन में आता है, इंस्पायरेशन में नहीं. और दूसरा रोल एक्सपायरेशन में आएगा इनका, इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स का. एक बात याद रखो और एडिशनली कि एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स और इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स कैसी है, एंटागोनिस्टिक. हम इसका मतलब समझ चुके हैं, एंटागोनिस्टिक मतलब अपोजिट काम करने वाली. तो इसको याद रखना, अगर एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्शन की वजह से इंस्पायरेशन करवाती है तो इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स अपने कॉन्ट्रैक्शन की वजह से एक्सपायरेशन कराएंगी, जो हम एक्सपायरेशन में जरूर पढ़ेंगे. लेकिन फिलहाल यहाँ पे आपको दो स्ट्रक्चर्स बहुत अच्छे से याद रखने हैं, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स एंड मसल्स ऑफ डायफ्राम. इंस्पायरेशन के टाइम पे डायफ्राम कर्व रहेगा कि फ्लैट, तो फ्लैट. और कौन सी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होंगी इधर, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स, ना कि इंटरनल. इज इट ओके? नाउ द सेम थिंग यू विल फाइंड इन अ स्लाइड और इन अ प्रेजेंटेशन, जस्ट हैव अ लुक एट इट. व्हाट इज रिटन, यू कैन सी इंस्पायरेशन इज अ प्रोसेस बाय विच the fresh atmospheric air enters the lungs. Here, three structures, that is intercostal muscles, जैसे कि हमने कहा external intercostal muscles, diaphragm and abdominal muscles have a role to play. Now, direct role is of these two and indirect role is of abdominal muscles because they don't contract. और muscles का function हमेशा कॉन्ट्रैक्शन की वजह से होता है, ना कि रिलैक्सेशन की वजह से. तो जो मसल्स उस पर्टिकुलर एक्टिविटी के दौरान कॉन्ट्रैक्ट होती है उन्हीं को हम काउंट करेंगे, इसलिए एब्डोमिनल मसल्स काउंट में नहीं आती. तो फिर डायफ्राम के साथ क्या होता है, ये पढ़ा हमने कि डायफ्राम बिकम्स फ्लैट ड्यूरिंग इंस्पायरेशन ड्यू टू कॉन्ट्रैक्शन ऑफ मसल्स इन इट. दिस इज इंपॉर्टेंट, डायफ्राम की मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होती है तो इट बिकम्स फ्लैट, which increases the diameter of thoracic cavity, or you say volume of thoracic cavity. Similarly, external intercostal muscles are muscles occurring between ribs on the surface of the lungs. Contraction again, okay, pulls the ribs upwards, means elevate the ribs and increases the volume of thoracic cavity. तो आप देखो इस एक्टिविटी ने
और इस एक्टिविटी ने कॉन्ट्रेक्शन ऑफ डायफ्राम एंड कॉन्ट्रेक्शन ऑफ एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स ने ओवरऑल क्या किया, वॉल्यूम ऑफ थोरेसिक कैविटी को बढ़ाया। अब इसकी वजह से क्या होता है, तो आप देखो अब इसको क्यों काउंट नहीं कर रहे हम, क्योंकि एब्डोमिनल मसल्स इंस्पायरेशन के टाइम रिलैक्स होती है, कॉन्ट्रैक्ट नहीं, और मसल्स वही काउंट की जाती है जो कॉन्ट्रैक्शन शो करती है एट द टाइम ऑफ दैट पर्टिकुलर एक्टिविटी, ना कि रिलैक्सेशन। तो ड्यूरिंग इंस्पायरेशन एब्डोमिनल मसल्स रिलैक्स होती है, सो वी आर नॉट काउंटिंग ऑन इट। जो येलो पोर्शन है उसमें आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एक बात आपको मेंशन मिलेगी क्लियरली कि मसल्स ऑफ डायफ्राम एंड मसल्स ऑफ एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स आर कॉल्ड मसल्स ऑफ इंस्पायरेशन। व्हाई दीज टू मसल्स आर कॉल्ड मसल्स ऑफ इंस्पायरेशन, बिकॉज ड्यूरिंग द एक्टिविटी ऑफ इंस्पायरेशन दीज आर द टू मसल्स दैट कॉन्ट्रैक्ट, मसल्स ऑफ डायफ्राम दैट मेक्स द डायफ्राम फ्लैट एंड मसल्स ऑफ और एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स दैट कॉजेस एलिवेशन ऑफ द रिब्स, दैट्स व्हाई दीज टू मसल्स आर कॉल्ड एज मसल्स ऑफ इंस्पायरेशन। अब थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम बढ़ने की वजह से क्या हुआ, ये हमने मेंशन किया है पहले भी कि इंक्रीज इन द वॉल्यूम ऑफ थोरेसिक कैविटी रिजल्ट्स इन डिक्रीज ऑफ एयर प्रेशर इन लंग्स एज कंपेयर्ड टू एटमॉस्फेरिक एयर दैट कॉजेस एयर टू फ्लो रैपिडली इन टू द एक्सटर्नल लेयर्स, मतलब इन टू द लंग्स। कैसे, आप रास्ता देखो, लंग्स के अंदर का प्रेशर कम हुआ बाहर के प्रेशर के मुकाबले, तो बाहर की एयर एक्सटर्नल लेयर्स के थ्रू नाजल चेंबर्स, इंटरनल लेयर्स फैरिंग्स, ग्लॉटिस, लैरिंग्स, ट्रैकिया, ब्रोंकाई, ब्रोंकियोस और फाइनली पहुंची अल्वेओलाय तक। तो इसी फिजिकल प्रोसेस को हम कहते हैं इंस्पायरेशन, और अभी तक हम जो देख रहे थे वो था मैकेनिज्म बिहाइंड इंस्पायरेशन। और हमको याद रखना है ये चीज कि मसल्स ऑफ डायफ्राम एंड मसल्स ऑफ और से एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स, इंटरनल नहीं एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स आर कॉल्ड मसल्स ऑफ इंस्पायरेशन। लॉजिक याद रखोगे कि उस पर्टिकुलर एक्टिविटी के टाइम पे जो मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होती है वो काउंट की जाएंगी, ना कि जो रिलैक्स होती है, दैट्स व्हाई वी आर नॉट काउंटिंग एब्डोमिनल मसल्स, इज इट ओके। नाउ द नेक्स्ट प्रोसेस इन अ ब्रीदिंग जस्ट लाइक इंस्पायरेशन इज एक्सपायरेशन। अब यहाँ पे बहुत आसान हो जाता है अगर आपको इंस्पायरेशन प्रॉपरली समझ में आया है। इंस्पायरेशन के टाइम क्या हुआ था, तो इंस्पायरेशन के टाइम हुआ ये कि मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हुई जिसकी वजह से थोरेसिक वॉल्यूम बढ़ा, राइट। थोरेसिक वॉल्यूम बढ़ा कौन से मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से, डायफ्राम की मसल्स और एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स। तो जाहिर सी बात है कि इंस्पायरेशन के अपोजिट प्रोसेस है एक्सपायरेशन, करेक्ट। तो फिर एक्सपायरेशन अगर अपोजिट प्रोसेस है तो क्या होना चाहिए, ओवरऑल होना चाहिए कि थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम कम हो। अब थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम कम कब, कैसे कम होगा, जब डायफ्राम फिर से हो जाएगा कर्व्ड, फ्लैट था ना इंस्पायरेशन के टाइम, अब वो कैसा हो जाना चाहिए फिर से कर्व्ड। और एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से जो रिब्स ऊपर गए थे वो रिब्स फिर से कहाँ आने चाहिए, नीचे। मतलब क्या, तो ओवरऑल हमको चाहिए कि एक्सपायरेशन के समय या एक्सपायरेशन होने के लिए थोरेसिक वॉल्यूम कम हो या थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम कम हो। तो जिस तरह से एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से रिब्स एलिवेट हुई थी, इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स, ठीक है ना, इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से रिब्स का मूवमेंट डाउनवर्ड्स होगा, नीचे आएंगे रिब्स, और एट द सेम टाइम एब्डोमिनल मसल्स, याद करो इंस्पायरेशन के टाइम एब्डोमिनल मसल्स रिलैक्स हुई थी, अब इनके कॉन्ट्रैक्शन की वजह से यहां पे एक्सपायरेशन के टाइम
एब्डोमिनल मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से क्या होता है, जो डायफ्राम है बिकम्स कर्व्ड। तो देखो आप ये दो चीजें, रिब्स का मूवमेंट डाउनवर्ड्स एंड डायफ्राम बिकम्स कर्व्ड, ये दो चीजें अगर आप ज्वाइन करो, डायफ्राम बिकम्स कर्व्ड फ्लैट से कर्व्ड और रिब्स एलिवेटेड से डाउनवर्ड्स, इन दोनों का रिजल्टेंट इफेक्ट होता है थोरैसिक कैविटी वॉल्यूम डिक्रीजेस। ठीक है ना, अब थोरैसिक कैविटी का वॉल्यूम डिक्रीज हुआ मतलब प्रेशर इंक्रीजेस, तो थोरैसिक कैविटी के अंदर का मतलब लंग्स के अंदर का प्रेशर बढ़ा क्योंकि थोरैसिक कैविटी का वॉल्यूम कम हुआ, तो अंदर की एयर बाहर निकलेगी मतलब क्या होगा, एक्सपायरेशन। इज इट ओके? तो फिर आप यहां फिर से उसी बात पे फोकस करो कि कौन सी मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन एक्सपायरेशन करवा रहा है। एज यू कैन सी, इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स एंड मसल्स ऑफ एब्डोमिनल कैविटी और से एब्डोमिनल वॉल, एब्डोमिनल मसल्स एंड इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स आर कॉजिंग डिक्रीज इन द वॉल्यूम ऑफ थोरैसिक कैविटी दैट रिजल्ट्स इन एक्सपायरेशन। देयरफॉर दीज टू मसल्स, इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स एंड एब्डोमिनल मसल्स आर कॉल्ड मसल्स ऑफ एक्सपायरेशन। जिस तरह से हमने कहा था मसल्स ऑफ डायफ्राम एंड एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स आर मसल्स ऑफ इंस्पायरेशन, उसी तरह से मसल्स ऑफ एब्डोमेन एंड इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स आर मसल्स ऑफ एक्सपायरेशन। दैट्स अगेन अ फिजिकल प्रोसेस, देयर इज नो केमिकल रिएक्शन इन्वॉल्वड। अगेन द सेम थिंग विल बी सीन इन अ स्लाइड as we have seen it for inspiration. As you can see, it is a process by which a foul air, that is carbon dioxide rich air, is expelled out from lungs, and it is also a passive process like that of inspiration. Here also three structures, diaphragm, intercostals and abdominal muscles play an important role, but here diaphragm is playing an indirect role because it is not undergoing contraction. So we are just counting abdominal muscles and intercostal, wo bhi kaun se, internal intercostal na ki external. Here you can see the diaphragm becomes curved from flat during expiration due to relaxation of the muscles present in it. As a result, diameter of thoracic cavity decreases. Usi tarah se इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट ड्यूरिंग एक्सपायरेशन, इंटरनल एक्सटर्नल नहीं है, इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट ड्यूरिंग एक्सपायरेशन विच ब्रिंग्स द एलिवेटेड रिब्स डाउनवर्ड्स, रिब्स बिकम डाउनवर्ड हेंस डिक्रीजिंग द वॉल्यूम ऑफ थोरैसिक कैविटी। तो ये दोनों चीजें थोरैसिक कैविटी के वॉल्यूम को कम करती है, इसलिए वो ओवरऑल किस चीज के लिए रेस्पॉन्सिबल होंगी, एक्सपायरेशन। वही लिखा है, एब्डोमिनल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट एट द टाइम ऑफ एक्सपायरेशन, इट हेल्प्स द डायफ्राम टू बिकम कर्व्ड, मतलब डायफ्राम कर्व हो रहा है उसके लिए रीजन डायफ्राम की मसल्स नहीं है, एब्डोमिनल मसल्स है, इसलिए हम डायफ्राम की मसल्स को मसल्स ऑफ एक्सपायरेशन नहीं कहते। यहां देखो, मसल्स ऑफ एब्डोमेन एंड इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स आर कॉल्ड मसल्स ऑफ एक्सपायरेशन। तो याद इन दोनों चीजों को जो पहले येलो में लिखी थी और यहाँ पे भी येलो में है, उनको आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। ये दोनों ही क्वेश्चन मटेरियल है, कौन सी मसल्स को मसल्स ऑफ इंस्पायरेशन कहोगे और कौन सी मसल्स को मसल्स ऑफ एक्सपायरेशन। सो जस्ट सी दिस, इज इट ओके? अब वही बात फिर से लिखी है कि डिक्रीज इन द वॉल्यूम ऑफ थोरैसिक कैविटी, पहले इंक्रीज था यहाँ डिक्रीज है, decrease in the volume of thoracic cavity due to above reasons causes foul air to go out from alveoli to
एयर, पहले था एयर टू अल्वियोलाई, अब अल्वियोलाई टू एयर है, रास्ता उल्टा हो गया। अल्वियोलाई, ब्रोंकियोल्स, ब्रोंकाई, ट्रैकिया, लैरिंग्स, पहले यहां से था आउटसाइड एक्सटर्नल लेयर्स, चेंबर्स, इंटरनल, ऐसे था, अब ऐसा हो गया, राइट। सो इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन, अब ये दोनों प्रोसेसेस कैसे होती है ये अभी तक हम पढ़ रहे थे। और एक बात यहाँ पे हमको क्लियर कट दिखती है कि इसमें किसी भी तरह का केमिकल प्रोसेस इन्वॉल्व नहीं है, इट्स अ कंप्लीट फिजिकल प्रोसेस, ठीक। नाउ ये कुछ डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है जिसमें हमको कुछ मसल्स दिखाई दे रही है और रिब्स की पोजीशनिंग दिखाई दे रही है। आप देखो यहाँ पे कि क्या है, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स, ठीक, उसी तरह से इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स। तो हम बात कर चुके हैं कि डायफ्राम देखो यहां कैसा है, डायफ्राम है कर्व्ड, ठीक, और एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट, तो रिब्स एलिवेटेड। अब रिब्स एलिवेटेड और डायफ्राम फ्लैट, रिब्स एलिवेटेड, डायफ्राम फ्लैट, तो इंस्पायरेशन, रिब्स एलिवेटेड, डायफ्राम फ्लैट। उसी तरह से डायफ्राम कर्व्ड और रिब्स डाउनवर्ड, देखो रिब्स एलिवेटेड, रिब्स ये उठे हुए रिब्स, ये डाउनवर्ड रिब्स, ये कर्व्ड डायफ्राम, ये फ्लैट डायफ्राम। तो फ्लैट डायफ्राम, एलिवेटेड रिब्स, इंस्पायरेशन, डाउनवर्ड रिब्स एंड कर्व्ड डायफ्राम, एक्सपायरेशन। इंस्पायरेशन की मसल्स, मसल्स ऑफ डायफ्राम एंड एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स, मसल्स ऑफ एक्सपायरेशन, इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स एंड एब्डोमिनल मसल्स, ये हमें याद रखना है। देन ये जो चीज है, ये एडिशनल चीज है जो रेस्पिरेशन या ब्रीदिंग से जुड़ी हुई है, इसलिए हम यहां पे दिखा रहे हैं या मेंशन कर रहे हैं। हमने सुना होगा कि कई बार किसी के मुंह में पानी चला जाए या कोई डूब जाए या कोई अचानक से बेहोश हो जाए तो उसे माउथ टू माउथ ब्रीदिंग दी जाती है ताकि वो सांस नहीं ले पा रहा होता तो उसके लंग्स तक एयर पहुंच सके। तो उस वो जो प्रोसेस है आर्टिफिशियल ब्रीदिंग उसका नाम है, या उसी को हम आर्टिफिशियल ब्रीदिंग कहते हैं। मतलब किसी को अगर ट्रॉमा हुआ हो या शॉक लगा हो या कोई एक्सीडेंट हुआ हो या कोई डूब रहा हो तो उस केस में उसके लंग्स तक एयर नहीं पहुंच पाती क्योंकि वो इंसान सांस नहीं ले पाता, तो इस केस में इन चीज का इस्तेमाल किया जाता है। एज यू कैन सी दैट पर्सन हु हैव स्टॉप्ड ब्रीदिंग बिकॉज ऑफ ड्राउनिंग, मतलब डूबना, इलेक्ट्रिक शॉक्स, मतलब किसी का तरह का करंट लगना, या फिर स्मोक इनहेलेशन, मतलब बहुत ज्यादा धुआं अंदर ले जाना या जाना, इज सब्जेक्टेड टू आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन, दैट इज माउथ टू माउथ ब्रीदिंग, जिसमें क्या किया जाता है, तो एक दूसरा पर्सन जो कि हेल्दी एंड फिट एंड फाइन है वो अपने मुंह के द्वारा उस पर्सन के मुंह में जो सांस नहीं ले पा रहा डायरेक्टली एयर ब्लो करता है। कैसे, तो उसका एक तरीका है। ऑपरेटर किसे कहते हैं हम यहाँ पे, वो पर्सन जो सांस देगा, तो ऑपरेटर मीन्स अ पर्सन हु गिव्स ब्रीदिंग, लिफ्ट्स द पेशेंट्स नेक बाय प्लेसिंग हैंड बिलो इट एंड देन क्लोजेस द नॉस्ट्रिल्स, मतलब जिस पर्सन को सांस देनी है उसका सिर ऊपर उठाया जाता है, उसके नाक बंद किए जाते हैं और फिर उसके मुंह को ओपन करके डायरेक्टली ऑपरेटर अपना मुंह उस पर्सन के मुंह पे लगाता है और एयर को डायरेक्टली ब्लो करता है जोर जोर से, ठीक है ना। और फिर एक बार ब्लो करने के बाद वो एक्सपायरेशन होने देगा। इस तरह से कई बार ये प्रोसेस रिपीट की जाती है, इन स्टैंडर्ड केस 15 से 20 बार एक मिनट में। इस पर्टिकुलर प्रोसेस से ज्यादातर समय हो सकता है या हो जाता है कि वो पर्सन फिर से नॉर्मल हो जाए या सांस लेने लगे। दैट्स व्हाट इज कॉल्ड आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन और आर्टिफिशियल ब्रीदिंग। इट्स अ बेसिक थिंग, और यू कैन से इट्स अ बेसिक लाइफ सेविंग ट्रिक दैट इज यूज्ड मेनी अ टाइम्स। ओके, इट्स एन एडिशनल थिंग दैट इज ओनली फॉर द रेफरेंस पर्पस।
as it is related to breathing.